Vanna English Medium School. Today we will continue our English chapter number 2 exercise. Okay, so last video lecture में हमने question number 1 choose the correct answer and put right or wrong 2 question किए. आज हम लोग उसको continue करेंगे exercise 2.1 को. Okay, so first of all student take out your bullet and open page number 1770. Okay, you can see here vocabulary. बताएंगे हम लोग करेंगे vocabulary. Okay, you can see in the screen. यहाँ पे आप देख सकते हो screen में कि vocabulary. तो यहाँ पे vocabulary में कुछ words है. Okay, उस words को हम लोग read करेंगे और आपको भी मेरे साथ read करना है. Okay? तो चलो let's read this. C A K E cat, T A K E tag, M A K E mat. Okay, तो यहाँ पे आप three words देख सकते हो. Cat, tag, mat. This is also rhyming word. ये rhyming word की तरह है. आप लोगों ने देखा यहाँ पे same rhyme create हो रही है. Same sound आ रहा है. Cat, tag, mat. Cat, tag, mat. आ रहा है ना? So this is also rhyming word. Okay? And you have to repeat after me. Okay? Cat, tag, mat. Next is C. N E T, meat. B E T, beat. तो यहाँ पे भी पीछे आप देख सकते हो कि same sound आ रहा है, rhyme create हो रही है. यहाँ पे देखो, see, meet, beat, see, meet, beat. Okay? You have to also speak with me. See, meet, beat. हुआ? Next, M Y my, F N Y fly, S K Y sky. Okay? My fly sky. बोल रहे हो ना मेरे साथ? My fly sky. Okay? Next. P A T pet, C A T cat, M A T mat. Okay? तो ये भी एक टाइप का A T sound word आपने सीखा था ना? वो ऐसा ही है sound word. Okay? Pet, cat, mat. Okay? तो इसका rhyming word भी बोल सकते हो, sound word भी जो भी आप बोलो. क्योंकि इसमें rhyme भी create हो रहे हो और पीछे से एक sound आ रहा है. Pet, cat, mat. Pet, cat, mat. Okay? Next. J E T jet, M E T mat, P E T pet. तो ये ET sound word है ना? Jet, mat, pet. Jet, mat, pet. Next, R-I-N-G ring, K-I-N-G king, and S-I-N-G sing. Okay? Ring, king, sing. Ring, king, sing. तो हमने vocabulary में क्या learn किया? Spelling, read करना सीखा. Okay? Rhyming words हमने सीखे. Same, next topic, pronunciation. इसमें भी हम लोग क्या सीखेंगे? Rhyming word. Okay? Okay, you can see here four words. Okay, next week is T A I L pay, P A I L pay, F A I L pay, M A I L may. So these words are rhyme with snake. Okay, so snake के साथ इसकी rhyme create हो रही है. Okay, next week T pay, pay, may. Okay, you have to repeat after me. T pay, pay, may. Okay, so these words are rhyme with snake. Okay. Next is H O S E horse, R O S E rose, P O S E pause, and C H O S E chose. Okay, so these words are rhyme with nose. Okay, आ रहा है ना यहाँ पे ओस जैसे sound आ रहा है पीछे. Okay, horse, rose, pause, chose. Okay, you have to read with me. Let's read horse, rose, pause, chose. Done. So these words are rhyming words and you can also call this sound words. Okay, now next topic. Our next topic is grammar. So on page number 17 here. Okay, page number 17 पे यहाँ पे है grammar. हम लोग करेंगे action words. Action words means कि कोई भी person क्या action कर रहा है या फिर क्या work कर रहा है उसको हम लोग बोलेंगे एक्शन वर्ड. फॉर एग्जाम्पल आई एम स्पीकिंग ना, बोल रही हूँ ना अभी मैं, तो स्पीक इज ए एक्शन वर्ड और उसको आप डूइंग वर्ड्स भी बोल सकते हो. यानी कि कोई पर्सन क्या कर रहा है, व्हाट इज ही और शी डूइंग. ओके, कोई पर्सन कोई भी वर्क कर रहा है तो वो जो वर्क का वर्ड है वो है एक्शन वर्ड. जैसे कि मैं अभी बोल रही हूँ तो बोलना यानी कि स्पीकिंग इज एन एक्शन वर्ड. तो अभी मैं यहाँ पे रीड करूंगी तो रीडिंग इज ऑल्सो एन एक्शन वर्ड. ओके, तो आज हम लोग करेंगे ग्रामर में एक्शन वर्ड और उसको आप बोल सकते हैं डूइंग वर्ड भी बोल सकते हैं. ओके, और एक नेम है उसका जो है वर्ब. ओके, एक्शन वर्ड बोलो, डूइंग वर्ड बोलो या फिर वर्ब बोलो, दिस क्रिया
same. Okay, so let's read this. Words that tell us what someone is doing are called doing words. Okay, छोपी word. Sentence में छोपी word आपको दिखाता है कि कोई person ये word कर रहा है, तो वो word जो है वो doing word है. They are also called verb or action words. और उसको doing word को हम लोग verb भी बोल सकते हैं और action words भी बोल सकते हैं. Okay, तो doing word बोलो, action word बोलो, verb बोलो, same. Okay, so here are some examples we have. Let's read this. One, I play football. क्या है? I play football. यानी कि मैं football खेल रही हूँ. Okay, तो मैं क्या कर रही हूँ? अगर आप किसी को पूछो क्या क्या कर रहे हो, okay, ऐसा question पूछने पे आपको जो answer मिलता है, वो है आपका verb, यानी कि action verb. तो मैं अभी क्या कर रही हूँ? Play कर रही हूँ. क्या कर रही हूँ? Play. I play football. मैं football खेल रही हूँ. क्या खेल रही? क्या कर रही हूँ? खेल रही हूँ. तो play यहाँ पे जो है वो action word है, verb है. Okay. Next, my mother cooks rice. मेरी मम्मी राइस कुक कर रही है. तो मेरी मम्मी क्या कर रही है? कुकिंग कर रही है. यस, कुक्स. तो यहाँ पे वर्ड है कुक्स, सी डबल ओ के एस, कुक्स. तो कुक्स इज ए वर्ब. ओके, कुक्स यहाँ पे वर्ब है, एक्शन वर्ड है. एंड थ्री, माय फादर वर्क्स इन एन ऑफिस. मेरे फादर ऑफिस में वर्क करते हैं. ओके, तो मेरे फादर ऑफिस में क्या करते हैं? वर्क. तो वर्क जो है यहाँ पे डब्ल्यू ओ आर के एस, वो वर्ब है. ओके, समझ में आया? इन द अबव एग्जांपल द वर्ड्स प्ले, cooks and works. Play, cooks and works. Okay. Tell us what people are doing. तो ये तीनों वर्ड हमें क्या दिखाते हैं? Play, cooks and works. के कोई भी people क्या कर रहा है? What people are doing? Okay. So these words are doing words or work. तो ये word क्या है? Doing words, verb या action words. What if आपको simply ये याद रखना है कि कोई भी people क्या कर रहा है? उस स्पेलिंग को हम लोग बोलेंगे वर्ब या एक्शन वर्ड या डूइंग वर्ड. जैसे कि मैं अभी रीड कर रही हूँ. व्हाट आई एम डूइंग नाउ? आई एम रीडिंग. तो मैं रीड कर रही हूँ. तो रीडिंग जो है वो एक्शन वर्ड है. ओके, समझ में आया सबको? नाउ एक्सरसाइज. फर्स्ट ऑफ ऑल टेक योर लिप्स एंड ओपन पेज नंबर 1772. हियर यू कैन सी हियर. ओके, ग्रामर एक्सरसाइज. सो व्हाट वी डू? Find out the verb in the following sentences and underline them. Okay, यहाँ पे हमारे पास six sentences है. वहाँ पे आपको क्या करना है? Verb find करना है, यानी कि action word, doing word, जिसको हम लोग बोलते हैं. Okay, और जो वो word verb है, उसके नीचे underline करनी है. What is? So question number one is my sister drinks coffee. Here verb is drinks. Okay, drinks. जो है वो वर्ब है, यानी कि एक्शन वर्ड है. सिस्टर क्या कर रही है? कॉफी ड्रिंक कर रही है. तो वो वर्ब है. ओके, तो जो भी वर्ड वर्ब है उसके नीचे अंडरलाइन. ओके, सो लेट्स डू नेक्स्ट. टू, आई प्ले क्रिकेट. आई प्ले क्रिकेट. मैं क्रिकेट खेल रही हूँ. ओके, तो मैं क्या कर रही हूँ? ओके, प्ले कर रही हूँ. ओके, मैंने आपको बताया था ना कि आप किसी को क्वेश्चन पूछो कि आप क्या कर रहे हो, तो आंसर में आपको जो भी मिले वो है वर्ब. ओके, तो मैं क्या कर रही हूँ? प्ले कर रही हूँ. तो प्ले इज अ वर्ब. ओके, सो अंडरलाइन दिस पी एन एम आई प्ले. ओके, आपको प्ले के नीचे अंडरलाइन करनी है. ओके, नाउ थ्री, माय मदर वर्क्स इन एन ऑफिस. माय मदर वर्क इन एन ऑफिस. मेरी मम्मी ऑफिस में वर्क करती है. तो मेरी मम्मी ऑफिस में क्या करती है? वर्क. यस, तो वर्क जो है यहाँ पे वर्क्स वर्क है. ओके, so underline this word W O R K S, works. What is? Now next, my auntie dances well. मेरी आंटी अच्छे से डांस करती है. मेरी आंटी अच्छे से क्या करती है? डांस. ओके, सो ये वर्ब इज डांसिस. ओके, सो अंडरलाइन दिस वर्ड डांसिस. डन. नाउ नेक्स्ट, शी वॉक्स टू स्कूल. ओके, वो वॉक करके स्कूल जाती है. ओके, तो वो स्कूल जाती है, क्या कर रही है? क्या कर रही है? वॉक कर रही है. मैंने बोला था ना आपको कि रीडिंग, स्पीकिंग, ड्रिंकिंग, बाथिंग, वो सब क्या है? वॉक है. तो यहाँ पे क्या है, कौन सी एक्शन हो रही है? वॉक करने की एक्शन हो रही है. ओके, तो वॉक्स इज अ वॉक. ओके, सो अंडरलाइन दिस वर्ड W A L K S, वॉक्स. ओके, नाउ यू हैव टू आंसर मी. ओके, नीति रन्स फास्ट. ओके, नाउ
verb in this niti? No, it's noun. Okay, noun सीखा था ना हमने. Noun है वो. Fast? No. Runs? Yes. तो यहाँ से यहाँ पे कौन सी action हो रही है? Run की, यानी कि दौड़ने की action हो रही है. तो action word क्या है? Verb. Simple. So understand this. So students, आज हमने क्या सीखा इस video lecture में? हमने vocabulary सीखी, जहाँ पे rhyming word, pronunciation, वहाँ पे भी rhyming word, हमने sound word सीखे कुछ, and grammar part में verb, यानी कि doing verb, action word सीखे हमने, okay? तो ये आपको बार-बार video देख के आपको ये learn करना है, और आगे का जो lesson है हमारा storytelling जो हमने की थी, वो भी आपको तुलिस में से read करना है, और ये सब week में complete करना है, okay? Thank you.